ये देखिए भाई जी, कस्टमर हमारे यहाँ पे है। ये देखिए परेशान हो रहे हैं हमारे कस्टमर, रात को 2:30 बजे काम कर रहे हैं। देखते उसने पैसे भी ज़्यादा ले लिए, कोई दिक्कत नहीं यार, गाड़ी तो कम से कम चल जाती। और भाई काम कर रहे हैं, लाइक किया करो यार, मज़ा आ जाता है। पूरी गाड़ी चेक की जा रही है, ये देखिए। भाई जी इस गाड़ी का जो की जाम पड़ी है, अब निकाल रहे हैं कैस्ट्रोल का डब्बा।